बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो जी दोस्तों, क्या हाल चाल है, कैसे मिजाज हैं। मैं हूं वकास उमर, आप देख रहे हैं टेक्निकल इन्फॉर्मेशन चैनल। तो जी दोस्तों, जिस तरह मैं आपको इलेक्ट्रिक बोर्ड की वायरिंग के बारे में कुछ ट्रिकें बता रहा हूँ, तरीका बता रहा हूँ, इसी तरह मैं आज आपको पहले भी इस तरह की मैं वीडियो 3 बना चुका हूँ कि मतलब सीरीज़ टेस्ट बोर्ड किस तरह बनाते हैं। सीरीज़ टेस्ट बोर्ड बनाने के 3 मेथड मैं आपको बता चुका हूँ। तो आज जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ, आपको तरीका बताने जा रहा हूँ, वो ये है, ये 2 वे स्विच है। इसके साथ हम किस तरह मतलब कि अपना सीरीज़ टेस्ट बोर्ड बना सकते हैं। ये आपके सामने एक 2 वे स्विच है, इसके 3 पॉइंट होते हैं। ऊपर भी ऑन होगा, नीचे करेंगे तब भी ऑन होगा। तो इसी तरह मैं एक सॉकेट ले लूँगा और एक होल्डर ले लूँगा। ये मैं सेफ्टी होल्डर ले रहा हूँ, लेकिन आप इस तरह का जो बोर्ड के अंदर लगा हुआ है होल्डर, जिस तरह का ये लगा हुआ है होल्डर, ये वाला यूज़ करेंगे। बोर्ड के अंदर बनाना है तो मैं आपको जस्ट तरीका बता रहा हूँ, इसलिए ये सेफ्टी होल्डर यूज़ कर रहा हूँ। इसमें होगा ये कि हम इसको डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं, बल्ब चला सकते हैं, और सीरीज़ टेस्ट बोर्ड भी इसको बना सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों वर्क करेगा। ये एक हमारा ये तरीका जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आप तरीका यूज़ करके, ये मेथड आप इस्तेमाल करके आप मतलब अपने बल्ब को डायरेक्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं और सीरीज़ बोर्ड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहे तो डायरेक्ट यूज़ कर लें, चाहे तो इसको सीरीज़ बोर्ड पे करके अपनी चीज़ जो भी है, जो आप चेक करना चाह रहे हो, वो चेक कर लें। तो सबसे पहले मैं आपको इसका सॉकेट का और इस 2 वे स्विच का बताता हूँ किस तरह कनेक्शन करना है। एक वायर का ये मैं छोटा सा पीस लिया, इसको पहले मैं 2 वे के ऊपर वाली साइड, जिस तरह ये मेरे हाथ में 2 वे अब सीधा है गाजी, जिस तरह मतलब ये राइटिंग लिखी हुई पढ़ी जा रही है गाजी, इसी तरह ये ऊपर वाली साइड बनेगी, सीधा इसका ऊपर वाला पॉइंट। इसके साथ एक वायर का एक पॉइंट कनेक्ट कर दूंगा। वायर का दूसरा सिरा, दूसरा पॉइंट मैं जो हमारा सॉकेट है, सॉकेट के एक पॉइंट के साथ कनेक्ट कर दूंगा। तो जी दोस्तों, इस तरह हमने कनेक्ट कर लेना है। उसके बाद एक और वायर का पीस लेंगे छोटा सा, वो हम इसी तरह जो हमारा नीचे वाला पॉइंट है 2 वे स्विच का, उसके साथ कनेक्ट करके वो हम सॉकेट के नीचे वाले पॉइंट के साथ कनेक्ट कर लेंगे। इस तरह कनेक्ट करने के बाद अब हमने इसके साथ करना है होल्डर को कनेक्ट। ये हमारे पास होल्डर है, होल्डर के 2 पॉइंट हैं। एक वायर का पीस लेंगे छोटा सा और इस होल्डर के एक पॉइंट के साथ उसको कनेक्ट करेंगे। इस तरह कनेक्ट करने के बाद ये होल्डर का सेफ्टी लगा लें। वो पॉइंट, उसी वायर का दूसरा पॉइंट हम सॉकेट के ऊपर वाले पॉइंट के साथ, जिधर ये 2 वे स्विच का ऊपर वाला पॉइंट कनेक्ट है, उधर लगा लेंगे। इस तरह कनेक्ट कर लेना है एक पॉइंट के साथ। जिस तरह हमारी ये वायरिंग होगी मुकम्मल। अब इसको हमने देना मेन करंट। मेन करंट किस तरीके से देना, मैं आपको वो तरीका बताता हूँ। ये मेरे पास मेन वायर है, इसकी ये फेज़ है, ये न्यूट्रल है। न्यूट्रल हमने जो कि हमारा होल्डर है, उसके एक पॉइंट को डायरेक्ट लगा देना है। इस तरह न्यूट्रल हमने डायरेक्ट लगा लेना है। एक होल्डर का पॉइंट इस सॉकेट के एक पॉइंट के साथ कनेक्ट कर लेना है, और इसी तरह जो हमारे पास फेज़ है, वो हमने ये हमारा जो 2 वे स्विच है उसके दरमियान में इसको लगा लेना है। तो इस तरह दोस्तों ये हमारी होगी वायरिंग मुकम्मल। अब इसको हमने करना है चेक, क्या ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा, क्या डायरेक्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं और सीरीज़ बोर्ड जिस तरह मैंने आपको पहले बताया अभी वैसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं। तो उसके लिए मैं इनको कर लेता हूँ अब सीधा। तो अब इसको मैं देने लगा हूँ मेन करंट। मेन करंट देने के बाद ये मैंने स्विच कर लिया ऑन। स्विच ऑन करने के बाद
ये देखें, सबसे पहले मैंने ये चीज़ चेक करनी है। ये देखें, ये मैंने जब इसको ऊपर किया तो ये मेरा डायरेक्ट काम कर रहा है, मतलब कि अब ऑन हो रहा है। जब मैं इसको नीचे कर देता हूँ तो देखते हैं अब सीरीज़ बोर्ड भी हमारा काम करता है या नहीं करता, जो हम मतलब करना चाह रहे हैं वो भी हमें काम देता है या नहीं। ये इस तरह हमने दो वायर को कनेक्ट, ये देखें ये कनेक्ट किया, ये दोनों मतलब पॉइंट आपस में जब मिलेंगे तो ये वाला सीरीज़ बोर्ड देखें ये काम कर रहा है। इस तरह जब ये मतलब कि इसको हमने यूं ही इसको ऊपर किया, ये देखें अब ये ऑन हो गया, ये डायरेक्ट ऑन हो रहा है, ये सीरीज़ बोर्ड पे इसका कोई कनेक्शन नहीं रहा। इसी तरह जब हम इसको ऑफ़ करेंगे, ये देखें मैंने ऑफ़ किया मतलब ऑन किया अब, तो ये देखें ये सीरीज़ बोर्ड काम कर रहा है। ये देखें ये दोनों पॉइंट जब आपस में मिल रहे हैं तो ये काम कर रहा है। जब मैंने इसको ऊपर कर दिया, ऑफ कर दिया, तो ये मेरा डायरेक्ट बल्ब ऑन हो गया। अब मुझे ये डायरेक्ट काम दे रहा है, अब मेरा सीरीज़ बोर्ड काम नहीं कर रहा है। इसी तरह जब मैं इसको ऑन कर दूंगा तो ये सीरीज़ बोर्ड पे कन्वर्ट हो जाएगा। तो जी दोस्तों, उम्मीद है आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो, अगर समझ आई हो तो लाइक करना, कमेंट करना और दोस्तों में शेयर करना, और साथ साथ मेरा चैनल लाजम सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को लाजम दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। अल्लाह हाफिज़।